हाय फ्रेंड, वेलकम टू डेली लाइफ कुकिंग रेसिपी चैनल। तो आज इस वीडियो में आलू गोभी की रेसिपी लेके आया हूँ। तो आलू गोभी के इस रेसिपी के लिए मैंने यहाँ पर हाफ के जी गोभी लिया है, जिसे हमें इस तरह से इस टुकड़ों में काट लेना है। और 3 मीडियम साइज के आलू, इसे भी हमें इस तरह से छोटे टुकड़ों में काट लेना है। और एक मीडियम साइज के बारीक कटे हुए प्याज, 2 टमाटर, इसे भी हमें इस तरह से बारीक तरीके से काट लेना है। 4 चम्मच चॉप किए हुए धनिया पत्ता, 1 चम्मच बारीक कटे हुए लहसुन, 1 चम्मच बारीक कटी हुई अदरक, 1 कटे हुए हरा मिर्च, 2 चम्मच धनिया पाउडर, आधा चम्मच हल्दी पाउडर, 1 चम्मच लाल मिर्च पाउडर, आधा चम्मच गरम मसाला पाउडर, नमक स्वाद के अनुसार, 4 चम्मच तेल, 4 चम्मच दही, 1 चम्मच जीरा, 1 छोटा टुकड़ा दालचीनी का, 2 इलायची, 4 लौंग, 1 तेजपत्ता। आप चाहें तो इन सभी खड़े मसालों की जगह सिर्फ 1 चम्मच जीरा का फोड़न देके भी कर सकते हैं। तो यहाँ पर हमें सबसे पहले आलू और गोभी को फ्राई करना है। तो इसके लिए मैंने यहाँ पर एक पैन को गर्म होने दिया है, और जब पैन गर्म हो जाए तो इसमें हमें 1 चम्मच तेल को डाल देना है। और जब तेल गर्म हो जाए तो इसमें सभी कटे हुए आलू को डाल देना है। और इसे हमें 3 से 4 मिनट तक मीडियम फ्लेम पर फ्राई करना है। तो यहाँ 4 मिनट के बाद हमारा आलू फ्राई हो चला है, तो इसे हमें निकाल लेना है। और हमें यहाँ पर इसी सेम पैन में और 1 चम्मच तेल को डालना है। और यहाँ पर हमें इसमें कटे हुए गोभी को ऐड कर देना है। और इसे भी हमें मीडियम फ्लेम पर 3 से 4 मिनट तक फ्राई करना है। तो 4 मिनट के बाद हमारा यहाँ गोभी फ्राई हो चला है, तो इसे हमें निकाल देना है। और यहाँ हमें सेम पैन में 2 चम्मच तेल को ऐड करना है, और तेल को हमें गर्म होने देना है। और जब तेल गर्म हो जाए तो इसमें हमें खड़े मसाले को ऐड कर देना है। और इसे हमें मीडियम फ्लेम पर आधे मिनट तक फ्राई करना है। और यहाँ आधा मिनट के बाद हमें इसमें 1 चम्मच बारीक कटे हुए लहसुन, 1 चम्मच बारीक कटे हुए अदरक, और 1 कटे हुए हरे मिर्च को ऐड कर देना है। और हमें इसे मीडियम फ्लेम पर आधे मिनट तक फ्राई करना है। और आधे मिनट के बाद हमें यहाँ पर कटे हुए प्याज को ऐड कर देना है। और हमें इसे मीडियम फ्लेम पर 3 मिनट तक फ्राई करना है। तो यहाँ 3 मिनट के बाद हमें इसमें यहाँ पर 2 चम्मच धनिया पाउडर, आधा चम्मच हल्दी पाउडर, और 1 चम्मच लाल मिर्च पाउडर को ऐड कर देना है। और हमें इसे अच्छी तरह से मिक्स कर कर मीडियम फ्लेम पर 4 मिनट तक फ्राई करना है। और 4 मिनट के बाद हमें यहाँ पर कटे हुए टमाटर को ऐड कर देना है। और इसे भी हमें 4 से 5 मिनट तक मीडियम फ्लेम पर फ्राई करना है। यह हमें इसे तब तक फ्राई करना है जब तक कि मसाला से तेल अलग ना होने लगे।
और यहीं पर हमें स्वाद के अनुसार नमक को भी ऐड कर देना है। ये हमारा 5 मिनट के लगभग हो चला है। जैसा कि आप देख सकते हैं मसालों से तेल अलग होने लगा है। तो हमें यहाँ पर 4 चम्मच दही को ऐड कर देना है और दही को डालने से पहले हमें यहाँ पर फ्लेम को लो कर देना है। हाई फ्लेम पर डालने से दही फट सकता है, तो हमें फ्लेम को लो कर देना है और इसे भी हमें 1.5 से 2 मिनट तक मीडियम फ्लेम पर फ्राई करना है। तो यहाँ 2 मिनट के बाद हमारा मसाला अच्छी तरह से फ्राई हो चला है। जैसा कि आप देख सकते हैं मसालों से तेल अलग होने लगा है। तो हमें यहाँ पर फ्राई किए हुए आलू और गोभी को ऐड कर देना है और हम इसे मीडियम फ्लेम पर 1.5 से 2 मिनट तक मसालों के साथ फ्राई करना है। और 2 मिनट के बाद हमें यहाँ पर आधे कप पानी को ऐड कर देना है और हम इसे अच्छी तरह से मिक्स कर कर कवर करके 10 मिनट तक मीडियम फ्लेम पर पकने देना है। तो ये हमारा 10 मिनट का लगभग हो चला है। तो हमें यहाँ पर इसमें आधे चम्मच गरम मसाला को ऐड कर देना है और हम इसे अच्छी तरह से मिक्स कर कर कवर करके आधे मिनट के लिए मीडियम फ्लेम पर छोड़ देना है। और आधे मिनट के बाद हमें यहाँ फिर से कवर को हटाना है। तो यहाँ आधे मिनट के बाद यहाँ हमारा आलू गोभी का सब्जी बनकर रेडी है। तो लास्ट में हमें यहाँ बारीक कटे हुए धनिया पत्ता को ऐड कर देना है और हम इसे अच्छी तरह से मिक्स कर कर कवर कर कर आधे मिनट के लिए छोड़ देना है। और हमें यहाँ गैस को बंद कर देना है। तो यहाँ हमारा आलू गोभी का सब्जी बनकर रेडी है। तो अगर आप लोगों को रेसिपी अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक करना ना भूलें और लाइक के साथ ही साथ अगर आप इस चैनल पर नए हैं और चैनल को अब तक नहीं किया सब्सक्राइब तो चैनल को अभी कर दिए सब्सक्राइब। तो मिलते हैं अगले वीडियो में एक नई रेसिपी के साथ। तब तक के लिए नमस्कार, आपका दिन शुभ हो।